Yes, dear students, in the series of numerical physics, we are here with a numerical which was MCQ types, which is asked in NEET examination. We'll go with the numerical. अब इस numerical को हम देखें. Consider a drop of rainwater having a mass of 1 gram falling from a height of 1 kilometer. It hits the ground with a speed of 50 meter per second. Take g 10 meter per second square. Find out the work done by the gravitational force and the resistive force. अब यहाँ पर वर्क डन हमको कैलकुलेट वर्क डन बाय द ग्रेविटेशनल फोर्स कैलकुलेट करना है. तो हमको ग्रेविटेशनल फोर्स यहाँ पे क्या होगा, दूसरा रेजिस्टिव फोर्स क्या होगा, और रेजिस्टिव फोर्स के थ्रू वर्क डन दैट वी हैव टू कैलकुलेट. तो यहाँ सबसे पहले हमको दो आंसर्स कैलकुलेट करना है. एक ग्रेविटेशनल वर्क डन बाय ग्रेविटेशनल फोर्स एंड अनदर वन इज द वर्क डन बाय द ग्रेविटेशनल फोर्स एंड द रेजिस्टिव फोर्स. तो यहाँ पर हम देखेंगे मास इज गिवन टू अस. मास हमको दिया हुआ है 1 ग्राम. इसको हमको कन्वर्ट करना पड़ेगा केजी में. तो 1 ग्राम इज इक्वल टू 10 रेज़ टू द पावर -3 केजी. हाइट दी हुई है आपको 1 किलोमीटर, तो ये आपका हो जाएगा 1000 मीटर. और यहाँ पर स्पीड दी हुई है, इट हिट्स विद अ स्पीड ऑफ 50 मीटर पर सेकेंड. जी की वैल्यू दी हुई है. तो हम यहाँ देखें कि वर्क डन जो बाय ग्रेविटेशनल फोर्स देखें. वर्क डन बाय ग्रेविटेशनल फोर्स, तो इसके लिए हम देखें तो ग्रेविटेशनल फोर्स क्या होगा, तो m इंटू जी. और वर्क डन के लिए आपको डिस्प्लेसमेंट चाहिए, हाइट दी हुई है h. तो एम जी एच के थ्रू हम ग्रेविटेशनल फोर्स को कैलकुलेट कर सकते हैं. तो ये हो जाएगा आपका 10 रेज़ टू द पावर -3. ये हो गया आपका 10 रेज़ टू द पावर 3 हाइट और 10 जी की वैल्यू. तो फाइनली जो वर्क डन बाय द ग्रेविटेशनल फोर्स है वो आपका आता है 10 जूल. ये आपका एक आंसर आ जाता है फर्स्ट. अब हम देखें कि सेकंड में हमको क्या करना है. तो यहाँ वर्क डन जो है, वर्क डन बाय द ग्रेविटेशनल फोर्स ले लें प्लस वर्क डन बाय द रेजिस्टिव फोर्स ले लें और उसको इक्वेट कर दे चेंज इन एनर्जी, दैट इज हाफ mv स्क्वायर. इससे क्योंकि इनिशियली तो वेलोसिटी 0 थी, इसलिए हम उसको यहाँ 0 लें तो फाइनली हाफ mv स्क्वायर होगा. तो वर्क डन बाय ग्रेविटेशनल फोर्स प्लस वर्क डन बाय रेजिस्टिव फोर्स. तो इस इक्वेशन से हम वर्क डन बाय रेजिस्टिव फोर्स कैलकुलेट कर सकते हैं. तो अब यहां देखें हम कि ग्रेविटेशनल फोर्स वर्क डन बाय ग्रेविटेशनल फोर्स आपका 10 जूल है प्लस वर्क डन बाय रेजिस्टिव फोर्स ले लें. आपकी एनर्जी हाफ mv स्क्वायर -0. मास इज आपका 10 रेज़ टू द पावर -3. वेलोसिटी आपकी 50 मीटर पर सेकंड है, 50 स्क्वायर और 0 है. तो यहाँ पे हम कैलकुलेट करते हैं तो वर्क डन बाय द रेजिस्टिव फोर्स विल बी गिवन बाय 1/2 2500 एंड इट इज 1000 -10. तो ये आपका हो गया 25/20 मीन्स 0.125 और 25/20 तो ये होगा आपका 1.25 -10. ये कैलकुलेशन हमारा आ गया. तो रेजिस्टिव वर्क डन बाय रेजिस्टिव फोर्स विल बी -8.75 जूल. तो अल्टीमेटली हमको दोनों आंसर मिल गए. एक आंसर आपके पास में है वर्क डन बाय द ग्रेविटेशनल फोर्स 10 जूल आ गया, और दूसरा आपका ये आ गया वर्क डन बाय द रेजिस्टिव फोर्स जो हमको कैलकुलेट करना था.
एक अच्छा क्वेश्चन है। इसी प्रकार के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं एग्जामिनेशंस में, तो आप उसको इस कंसेप्ट से प्रिपेयर कर सकते हैं और क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं।